हे गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। तो गाइस हम आए थे नदी और सुबह सुबह सो के उठ के हम लोग नदी आते हैं। तो गाइस हम नदी आए थे तो उस समय नदी पे गाइस भीड़ नहीं था। तो गाइस अभी बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो एक मेरा फ्रेंड आया था इधर, हम उससे पूछे कि नदी पे हुआ क्या है। तो गाइस उसने बताया कि कल रात में मतलब कल बहुत ज़्यादा बारिश हुआ था। तो कल एक ट्रैक्टर उसके अंदर डूब गया, बह गया। तो गाइस कोई पिया हुआ बंदा था और ट्रैक्टर पार कर रहा था। तो गाइस जानते हैं पीने के बाद सब अपने आप को सुपरमैन स्पाइडरमैन समझने लगते। तो गाइस नदी पार करने के चक्कर में ट्रैक्टर डूब गया। तो गाइस अभी बहुत ज़्यादा नदी पे भीड़ है। गाइस यहाँ से दिख सकता है। तो गाइस देखिए दिख रहा है भीड़, और वहीं पे डूबा हुआ है। तो गाइस हम आपको दिखाते हैं। अभी देखिए आप लोग, काफ़ी भीड़ वहाँ पे जमा हुआ है। अभी हम भी चलते हैं और देखते हैं गाइस क्या मसला है। तो फिर हम आपको बताते हैं। ब्लॉग में एंड तक बने रहेगा गाइस। ले चलते हैं हम आपको। देख सकते हैं काफ़ी भीड़ है। यहाँ ट्रैक्टर का ही बात चल रहा है और सब कह रहे हैं कि हम बोले रुकने को, कोई नहीं, वो नहीं सुना। गाइस वहाँ ट्रैक्टर दिख रहा है, वो देखिए, वो है, वो वाला दिख रहा है। तो अभी आ रहे हैं गाइस सब ट्रैक्टर निकालने। तो गाइस अभी निकलता है तो फिर दिखाते हैं हम आपको। ब्लॉग में बने रहिएगा एंड तक। गाइस दो लोग शायद पानी में जा रहे हैं अंदर। क्या मसला है अंदर देखने सब जा रहे हैं और पता लगाएंगे कि ट्रैक्टर का सामान बात कहाँ पे है कि फंसा के निकाला जाए। गाइस ट्रैक्टर आपको दिख ही रहा वो वहाँ पे है। गाइस देखिए एक बंदा अंदर जा रहा है पता करने कि क्या, कहाँ पे क्या है। गाइस वो जो इंजन का छत होता है वहीं पे है। अभी करो, ठीक है, आओ भैया पता करो। बता रहे टाली पे बैठे हो ना, इंजन है, टायर होगा इससे। बता रहा भाई क्या हो गया होगा इससे। गाइस देख सकते हैं काफ़ी भीड़ है और ये नदी बहुत ही गहरा है। देख सकते हैं इधर पूरा मतलब टूट फट गया है और दो लड़के गए हैं अंदर देखने।
गाइस देख सकते हो वो सब इंजन पे खड़े हैं, जो ट्रैक्टर का इंजन होता है जो डूबा हुआ है उस पे खड़े हैं। और उनका मालिक ये सामने खड़ा है, ट्रैक्टर का मालिक। अब हैड्रा या कोई भी गाड़ी आ रही है निकालने के लिए, तो अभी निकलेगी, देख सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं वो लोहा वाला सीलिंग आ गया है, लेकर के जा रहे बांधने। अब गाड़ी आ गई है निकालने के लिए, क्रेन मंगाए हैं हैड्रा। गैस आ गया हैड्रा। वही निकालेगा अभी। गाड़ी उधर इधर सीधा लगा है। ओ भाई इंडिया बहुत बड़ा मछली फंसा है। निकलता इधर से निकलता है, इधर से नहीं उठाएगा ना तो पीछे छूट जाएगा। अब कहाँ निकलेगा, वो नहीं निकलेगा। पानी में बचत बहुत नहीं वो दे उसके पीछे टायर। अरे जब सब उड़ गया भाई साहब, जब सब उड़ गया होगा।
मोबाइल लेके आ जाओ। यार 150 दिए 150 दिए थे आप दुकान से दिए वहाँ का बोला पूरा एक तरफ है तो ये दिया गया। अरे हम लोग नहीं लिए थे ना वो डिब्बा है ना उसको बताया उसको मालूम है नहीं पैसा इसका गिरने हाँ यार हाँ फिर आप उसका सारी हम लोग बता रहे थे और देखो मटर की फोसा बन जाना बंदर लेके चला लाइन यही भगवाया था। बताओ बंदर मर है बंदर तो लगे तो कम निकाल लो मारा डालो कम लो ले अब काली गाड़ी दो बच गया बैटरी बचा है
कहा है ना, बोलिए। हाँ, कैसे हुआ है? पहली घटना। और के बाद गाड़ी में बहुत मरे, लेकिन पहली घटना है कि गाड़ी गिरी है। जी, तो गैस देख सकते हैं, इनको सब पता है कि वो बता रहे हैं पहली घटना है। और बताइए। पहली घटना है, गाड़ी गिरी है अंदर। हाँ, और कोई नुकसान नहीं ना हुआ है? हाय बहुत बड़ी है? नुकसान तो बहुत बड़ी। अरे मतलब पायलट को कुछ नहीं ना, ड्राइवर को? नहीं, ड्राइवर के तो बंदर बचाया है। बंदर बचाया है? हाँ, चूनी पकड़ लिया इसे। हाँ, बंदर बचाया ड्राइवर, नहीं तो गया खत्म। सबसे बोला सबसे बचाए भाई, बंदर बचाया। तो गाइस सब बता रहे हैं कि ये बंदर बचाया है, एक बंदर है था, ड्राइवर को बंदर बचाया है, ये नाना बता रहे हैं। हाँ, देखते गाड़ी का क्या हाल हो गया है, पूरा टेढ़ा हो गया है। देखो टाली के ऊपर करो, उठाओ उसको, चलो आओ, चलो देखो आओ, चलो थोड़ा। क्या कर रहा है? हमारा सिर्फ यूट्यूब का, शॉर्ट का नहीं। देना ना, बताएं। अरे फाटक भी एक है इसमें। फाटक भी थी। बाल का